हाय एवरीवन, मैं अभी अभी अपने हॉर्स राइडिंग से वापस आई हूँ. सो नाउ इट्स टाइम फॉर माय पोस्ट वर्कआउट शेक. तो द रीज़न दिस इज़ सो गुड इज़ बिकॉज इसमें बेसिकली 20 ग्राम्स प्रोटीन है. सो इवन दो दिस इज़ ए मील रिप्लेसमेंट, इसमें बहुत सारा प्रोटीन भी है विच इज़ वेरी गुड फॉर अस. स्पेशली आप वर्कआउट के बाद ये लेना बहुत अच्छा लगा है. नॉर्मली आप इसे सिर्फ पानी में भी ले सकते हो. इट एक्चुअली टेस्ट रियली गुड. ये एक साशे पूरा 250 to 300 ml पानी में आप शेक करके पी सकते हो. आई पर्सनली लाइक टू मेक अ स्मूदी, सो आई विल शो यू हाउ. तो आई हैव अ बनाना, some almond milk and the Nutrimeal meal replacement. Okay, so I have the banana. I'm just going to put 250 ml. अगर आपको ज़्यादा थिक चाहिए तो 250, अगर थोड़ी सी आपको इतनी थिक नहीं चाहिए तो 300 ml. नॉर्मली अगर आप बनाना डाल रहे हो तो 300 ml तो पड़ ही जाएगा आराम से. तो इसको आप पानी में भी बना सकते हो. एंड आमंड मिल्क, कोकोनट मिल्क, जो भी आपको पसंद हो. एंड देन द शेक. The good thing about this meal replacement is that ये low glycemic है. That means कि जब आप इसको लेते हो आपकी blood sugar नहीं स्पाइक होती. एंड उससे क्या फ़ायदा है कि आपको क्रेविंग्स नहीं होगी शुगर की या जंक फूड की, which is amazing. तो अब इसको ब्लेंड करते हैं. हमारी स्मूदी तैयार है. इसमें आप पीनट बटर भी डाल सकते हो, आमंड बटर, पेरीज, कोई भी फ्रूट जो आपको अच्छा लगता हो. यू कैन ऑल्सो पुट दैट. इट लुक एट द थिकनेस. इसकी इतनी अच्छी थिकनेस है. एंड द टेस्ट इज ऑसम. चीयर्स. अमेजिंग. ओके, तो यहाँ पे वरुण भी ट्राई कर रहे हैं मेरे साथ. कैसी है? ट्राई करके बताइए. Awesome, right? बहुत बढ़िया. चॉकलेट शेक. Awesome भी शायद कम पड़ेगा. Cheers. Delicious. Cheers.